नमस्ते मनोज जी, नमस्ते नमस्ते नमस्ते। यस यू टू आवर गुरु जी मनोज जी एंड ऑल द ऑडियंस, एंड वी आर सो फॉर्चुनेट दैट प्रॉब्ली दिस इज वन ऑफ द ओनली काइंड ऑफ अ सीरीज इन विच सच एन एक्सपर्ट इज शेयरिंग हिज क्लासिकल म्यूजिक नॉलेज एंड ऑल्सो विद गजल्स एंड सॉन्ग। यूजली वॉट वी हैव इट ऑन डिफरेंट सीरीज यू गेट फिल्मी म्यूजिक, फिल्मी सॉन्ग्स, फिल्म सॉन्ग्स एंड सम क्लासिकल आर्ट, बट नॉट मेनली एस इन गजल्स। ओके, सो टुडे वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट अ नाइट मेलोडी, अर्ली नाइट। एज वी ऑल नो दैट वी आर सीक्वेंशियली प्रोग्रेसिंग फ्रॉम मॉर्निंग टाइम, आफ्टरनून टाइम, इवनिंग टाइम, सो दैट्स द प्रोग्रेस दैट वी आर फॉलोइंग सीक्वेंस। सो टुडे वी आर गोइंग टू डू राग रागेश्री। So Rag Rageshri, there is a very popular rag with this kind of similar name, Bageshri. Yes. Which is also a very popular one, but this is Rageshri. So are they both in the same time frame? Shanto, haan ji, haan, haan. Yes, yes, yes. Yeah, they are both in the same time frame. And so Rag Rageshri based on Khamash Thaat. And it has the fifth note pa. Okay. Totally absent from it. That's okay. So pa is not there in Rag Rageshri. And the seventh note ni is komal. Okay. So while going up, that is in the aroha, in the ascending scale, the second note re is also absent. So there are two notes that are absent in the ascending scale aroha, and while coming down, obviously like we mentioned before, the fifth note pa is totally absent. Is that prominent in all Khamash Thaat rags, Manoj? This fifth note, absence of fifth note, is no. So the feature of Khamash Thaat is the seventh note ni is the flat one, that's the komal one. And so this is what is happening in this rag also. So the seventh note ni is komal throughout the rag. And of course, as we have mentioned before, when we sing light music, there could be a slight diversion from the rag, which is perfectly permitted in light music. Because in light music, jaise hum log jante hain ki shabd pradhan gayaki hai, sugam sangeet. राग प्रधान नहीं, तो शब्दों के भाव को व्यक्त करने के लिए कभी कभी राग से हम थोड़ा सा हट जाते हैं, मगर जो बेस है वो उस राग पर आधारित होता है। सो उस तरह के गाने हम आज सबके सामने लेकर आए हैं। तो सबसे पहले, जैसे हम करते आ रहे हैं, कि शुरुआत में थोड़ा सा रागेश्री का शास्त्रीय रूप, क्लासिकल फॉर्म ऑफ रागेश्री, आई विल ट्राई टू प्रेजेंट, फॉलोड बाय ए कॉम्पोजिशन इन द्रुत तीन ताल 16 बीट्स, बस कर लीनो शाम मोरा मन। सो ah
बस कर लीनो बस कर लीनो शाम मोरा मन बस कर लीनो शाम मोरा मन बस कर लीनो शाम सुंदर सुघर सलोने बल माने सखी सपने में मन हर लीनो शाम मोरा मन बस कर लीनो शाम मोरा मन बस कर लीनो ऐसो बनवारी छैल अनोखे ऐसो बनवारी खेल अनोखे खेल निस दिन करत हम संग वो तो मन हर लीनो शाम मोरा मन बस कर लीनो बस कर लीनो शाम मोरा मन बस कर लीनो शाम मोरा मन बस कर लीनो शाम मोरा मन बस कर लीनो मधग मरिज बस कर लीनो मध निध मधग मरिज बस कर लीनो मध नि रे सारे सारे नि सा नि रे सारे सारे नि सा नि दा मध सा नि दा म ग म नि दा म ग म ध ग म ग म रे सा नि रे सा बस कर लीनो शाम मोरा मन बस आ बस कर लीनो शाम मोरा मन बस आ बस कर लीनो शाम मोरा मन बस कर लीनो बस कर लीनो बस कर लीनो शाम मोरा मन जी क्वेश्चन इज व्हाई आर इज इट बिकॉज ऑफ अ पर्टिकुलर घराना दैट यू आर फॉलोइंग दैट यू हैव ऑल दीस क्लासिकल रागस अटैच्ड विद कृष्ण भगवान एंड मथुरा एंड वृंदावन इन लैंग्वेज व्हाई इज इट वेल नो सो इन एनी घराना दैट यू हियर एक्चुअली इन मोस्ट ऑफ द कंपोजिशंस यू विल फाइंड द मेंशन ऑफ लॉर्ड कृष्णा द रीजन बीइंग ही हैड मल्टीपल फॉर्म्स राइट मीनिंग He had the form of Bal Krishna, the child Krishna who would play all different kinds of pranks. And then he had the form of the Bansuri Bajaya, playing the flute. And then you have him playing the Ras with all the gopis.
So there are so many facets of his personality, right? So that's why you will find that most of the compositions, in fact, if you notice, even temples, most of those temples that we have, they are mainly constructed keeping Lord Krishna and his form in mind, right? Okay. Comparatively, you have less Ram temples and Shiva temples. Okay. So I think because of the various facets that Lord Krishna has. So and that's all the gharanas of classical rags will have similar compositions. Similar compositions. For yes. Absolutely. Absolutely. Okay. Good. Yeah. All right. So this was rag Rageshri in the classical style. Abhi chalte hain sugam sangeet ki taraf. Ye baat. Jiska aap intezar kar rahe hote hain aur mere khayal se sabhi intezar kar. To mujhe yaad hai main jab bachpan mein pehli baar क्लासिकल जब मैंने सुनना शुरू किया शायद सीखने से भी पहले जी तो ये जो संगीत सरिता कार्यक्रम आता था विविध भारती पर तो उसमें वो लोग एक राग लेते थे एक दिन और वो 15 मिनट का कार्यक्रम हुआ करता था तो जिसमें राग की जानकारी दी जाती थी और फिर उसके बाद शास्त्रीय संगीत किन्हीं आर्टिस्ट का प्ले किया जाता था और फिर आखिर में फिल्मी गाना बजता था तो उस वक्त हम लोग फिल्मी गाने के लिए तरसते थे कि यार ये फिल्मी गाना कब आएगा मगर नहीं मगर शायद आप मेरे से काफी आगे हैं इन द सेंस कि आप समझते हैं कि शास्त्रीय संगीत की अहमियत क्या है उसका महत्व क्या है बस मेरी एक ही रिक्वेस्ट हमेशा जैसे आपको मैं कहता हूं कि मनोज जी जो हम जिसको लाइट म्यूजिक बोलते थे आई थिंक देयर इज नथिंग लाइट अबाउट इट देयर इज ओह नो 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 बिल्कुल नहीं सो मच विजडम इन दोस काइंड ऑफ एब्सोल्युटली इंस्ट्रूमेंट्स सो मेनी ट्रेडिशंस सो मेनी और ऑल मर्ज टुगेदर नहीं एंड नॉट ओनली दैट सुगम संगीत गाना वैसे नाम तो उसका सुगम कहा जाता है मगर वो किसी भी मामले में सुगम है नहीं क्योंकि उसमें बहुत सोच आपको डालनी पड़ती है बहुत जबरदस्त यानी कि क्या है कि हर शब्द को किस तरह से व्यक्त करना है Bilkul. You don't break the word at the wrong place. Yes. I think that's what invariably tends to happen with many of the singers actually. Yes, wo pura meaning change hota kai baar change hota. Haan, and also the word is broken sometimes because of the convenience of the singing part. Ki bhai okay, abhi main isko yahan pe todta hu taki main aaram se saans le sakun. Exactly. Magar you don't realize that if you don't break that word or if you have to take a breath you take it before at some other point yes but not to break the flow of the word because the poet has written it with some feeling in his mind and that needs to be conveyed correctly by the singer so your point is absolutely right that Shastriya Sangeet is sure the base of all that and as we know that because they are based on classical music they have a much greater chance of longevity yes absolutely so wo longevity jo unme hoti hai wo bahut zyada hoti hai magar having said that light music also has its own challenges yes. Okay so the most popular song in rag Rageshri from the movie Dekh Kabira Roya मनादा अभी ये इस बात से मुझे आपकी एक बात और याद आ रही है जावेद अख्तर साहब ने एक बार कहा था जी अभी आपने बोला देख कबीरा रोया तो हमको ना फिल्म याद है ना फिल्म के हीरो याद है लेकिन गाना याद है हम सबको बिल्कुल सही बात है बेस की बात है बिल्कुल सही बात है बिल्कुल सही बात है देख कबीरा रोया कब फिल्म आई कौन था जो सॉन्ग गाने वाले गाना आप गाने वाले वो हम सबको प्यारा है वो गाना बिल्कुल बिल्कुल सही बात है बिल्कुल सही बात है और वो गाना कौन सा है राग रागेश्री पर आधारित बड़ा ही रोमांटिक गाना और वो है मेरे ख्याल से मैं गाता हूँ शब्द जो है वो गाने में ही कहता हूँ कौन आया
कौन आया मेरे मन के द्वारे, पायल की झनकार लिए। कौन आया मेरे मन के द्वारे, पायल की झनकार लिए। कौन आया सानिध मग गम रे सानी रे सानिध धनी सा गम धम धनी सा धनी धम सानिध। तो ये सारे रागेश्री के स्वर इस गाने में आ जाते हैं और इतना हालांकि अगेन इन द स्टैंजर्स देयर इज अ लिटिल बिट ऑफ अ डाइवर्जन लाइक वी स्पोक बट द बेस इज रागेश्री एंड देन द अदर वेरी पॉपुलर सॉन्ग संग बाय हेमंदा आई थिंक दैट्स फ्रॉम द मूवी अनारकली अनारकली यस दैट्स अगेन रागेश्री And this song is like a very philosophical, very nice, a very positive song. It talks about how life should be spent and how valuable life is. Oh, yes. And yes. So, that's such a beautiful... Especially and these days. Yes. And it is not the material wealth that matters. Yes. It is that love, those moments of love that we spend with our friends and fellow beings is what matters the most. So... That feeling is conveyed in this song. जिंदगी प्यार की दो चार घड़ी होती है, जिंदगी प्यार की दो चार घड़ी होती है, चाहे थोड़ी सी हो ये उम्र बड़ी होती है, चाहे थोड़ी सी हो ये उम्र बड़ी होती है, जिंदगी प्यार की दो चार घड़ी होती है, जिंदगी प्यार की दो चार घड़ी होती है। मनोज जी, आई थिंक एक और गाना अनारकली फिल्म का रागेश्री पे है क्या? हाँ, मोहब्बत। हाँ जी हाँ, तो वो भी हाँ, तो उसका भी एक्चुअली जो उसकी भी उस गाने की भी जो फिलॉसफी है वो भी लगभग इसी तरह की है कि मोहब्बत ऐसी धड़कन है जो समझाई नहीं जाती। मोहब्बत ऐसी धड़कन है जो समझाई नहीं जाती, जो समझाई नहीं जाती। तो ये ऐसा इसका इस गाने का फील है। जी। तो ये हमने रोमांटिक गाना सुना, फिलोसॉफिकल जी, तो गजल को और हमारे गुरु मेहंदी हसन साहब को हम कैसे इन इन, इन चीजों से दूर रख सकते हैं? बिल्कुल। तो उनकी इनफैक्ट उनकी तीन रचनाएं हैं जी, वो मैं लगातार गाने वाला हूँ बिल्कुल विदाउट अ ब्रेक, जैसे मेडली की तरह। So the first one is a song that is so popular. Yes. The second and the third one are ghazals. Yes. So this is how they go. So you will notice that they are all of different moods. So that's what we always try to convey, right? Same swars but conveying different moods. Different moods. Yes. मुझे तुम नजर से गिरा तो रहे हो, मुझे तुम नजर से गिरा तो रहे हो, मुझे तुम कभी भी भुला ना सकोगे, न जाने मुझे क्यों यकीन हो चला है, न जाने मुझे क्यों यकीन हो चला है,
मेरे प्यार को तुम मिटा ना सकोगे, मुझे तुम नजर से देख तो दिल के जांस उठता है ये धुआं सा कहां से उठता है देख तो दिल के जहां से उठता है ये धुआं सा कहां से उठता है गुलशन गुलशन शोलाए गुल की जुल्फे सबा की बात चली गुलशन गुलशन शोलाए गुल की जुल्फे सबा की बात चली बहुत बढ़िया मनोज जी एक और बात मैं अगर ऐड कर दूं जी, काइंड परमिशन जो जी, पहला जो गीत आपने गाया मेहंदी हसन साहब का जी मुझे तुम नजर से गिरा तो रहे हो जी, वो गाना रेखा जो एक्ट्रेस है उन्होंने खुद ने गाया बीबीसी के एक अपने इंटरव्यू में बीबीसी लंदन के लिए अरे वाह शी वाज क्राइंग शी वाज इन टीयर्स व्हाइल सिंगिंग दिस सॉन्ग हरसेल्फ बिल्कुल सच यूट्यूब पे मैंने रिसेंटली देखा वो माइक वाह वाह पावर ऑफ म्यूजिक वाह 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 बहुत मजा आया तो ये इस तरह के गाने हम रागेश्री में सुनते हैं तो इसमें वैसे भजन हाँ। तो एक एक्चुअली एक भजन है जो मैंने बहुत पहले सुना था एक मेरी दोस्त जो है उन्होंने गाया था उसको तो वो हे गोविंद हे गोपाल हे गोविंद हाँ। राखो शरण जो सूरदास जी का पद है अच्छा। तो उसको वैसे अलग अलग ट्यून्स में गाया गया है तो ये रागेश्री अच्छा। मतलब इन स्वरों में भी भक्ति रस दिखाने की कोशिश की गई है हे गोविंद हे गोपाल हे गोविंद हे गोपाल हे गोविंद राखो शरण हे गोविंद राखो शरण अब तो जीवन हारे हे गोविंद हे गोपाल हे गोविंद हे गोपाल हाँ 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 करेक्ट तो ये सूरदास जी का तो मतलब अच्छा। ये भी रंग आ गया भक्ति संगीत का हाँ। भी रंग आ गया इसमें सब आ गया इसमें हाँ बहुत ही सूदिंग सा सॉफ्ट सा राग है ना ये राग जी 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 मतलब कोई इंटेंसिटी या वो जो पिछले राग देखे थे हमने एकदम इंटेंसिटी तो एकदम सॉम्बर थे मूड हाँ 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 लाइट है उससे उससे थोड़ा हटके है ये यस सूदिंग है हाँ जी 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 बिल्कुल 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 नहीं तो उसकी वजह से ही इसमें यानी कि इसका स्थायी भाव जो है वो मतलब खुशी का भाव है यानी कि हाँ टेंडरनेस है कि भाई समझा रहे हैं हम तो जैसे अच्छा, हमने दो अनारकली के जो गाने सुने तो वो हाँ, उसी मूड के थे है ना कि जिसमें आप एक बात को समझाने की कोशिश कर रहे हैं हाँ हाँ मोहब्बत ऐसी धड़कन है जी जी या जिंदगी प्यार की हाँ दो चार घड़ी हाँ तो मगर एट द सेम टाइम हमने देखा कि मुझे तुम नजर से गिरा तो रहे हो मगर मुझे तुम कभी भी भुला ना सको तो वो असर्टिवनेस भी है हाँ, इस राग में हाँ, तो वही कि भी है, हाँ, हाँ, जी तो यही सुरों की हमारे सुरों की जादू है कि हर तरह के भावों को इनमें हाँ, व्यक्त किया जा सकता है बहुत अच्छी तरह से सॉफ्टली टेंडरली जी जी जी
तो ये राग रागेश्री के बारे में हमने आज बात की है। तो अगले हफ्ते, तो ये अर्ली नाइट मेलोडी थी। अगले हफ्ते में भी शुड बी से 11 पीएम ऑनवर्ड्स और 12 पीएम ऑन 12 मिडनाइट ऑनवर्ड्स। हां नहीं, सो ये राग जो है वो लगभग 6 से 9 या 7 से 10 के बीच में गाया जाता है। अच्छा। अगले हफ्ते जो हम राग करेंगे वो लेट नाइट, यानी कि 10 बजे के बाद, यानी कि 10 टू 1 मोर इंटेंसिटी। हां बस भी, तो इसमें तो कितने ऐसे बड़े बड़े राग हैं, बड़े-बड़े मैं भी उनमें से हम कोई एक ले लेंगे। तो अब तक जो हमने राग लिए हैं वो ऐसे लिए हैं कि जिनके बारे में ज्यादा बात नहीं की जाती, बहुत कम बात होती है। एग्जैक्टली। और मगर मैं भी अगली बार कोई ऐसा राग ले लेंगे कि जो बहुत ही कॉमन है, मगर बहुत ही पॉपुलर, इतना जबरदस्त। हाँ तो यस, सो अगले हफ्ते हम लोग मिलेंगे। वी विल अगेन सी यू नेक्स्ट वीक विद अ न्यू पोस्टिंग। एंड एज ऑलवेज प्लीज डू सेंड इन योर फीडबैक एंड योर कमेंट्स, इट रियली हेल्प्स अस मेक द प्रोग्राम इवन मोर इफेक्टिव। एंड हैप्पी लिसनिंग एंड थैंक यू सो मच एंड नमस्कार।